मैक्सिमम लोग खर्राटे की आवाज की वजह से परेशान रहते हैं, लेकिन ये खर्राटे की आवाज आखिर आते कैसे हैं? आज हम ये जानेंगे। देखिए, जब आप सोते हैं तो आपके थ्रोट के मसल्स बहुत रिलैक्स हो जाते हैं, जो कि आपके सांसों के रास्ते को थोड़ा नैरो कर देते हैं। और जब आप सांस लेते हैं तो एयर को आने और जाने में दिक्कत होती है, क्योंकि ये टिश्यू थोड़े नीचे होते हैं। और इस केस में जब आप सांस लेते हैं तो एयर आपके मसल्स को वाइब्रेट करती है, और यही वाइब्रेशन खर्राटे की आवाज को क्रिएट करता है। हालांकि बहुत तेजी से खर्राटा लेना आपके लिए हार्मफुल हो सकता है, जो कि ये इंडिकेट करता है कि आपकी बॉडी में ऑक्सीजन की कमी हो रही है।